सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आईफोन 11 सीरीज़ में आपका अगर साउंड वर्क नहीं करता तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। आफ्टर अपडेट अगर आपका साउंड वर्क नहीं करता तो देखिए इसके दो रीज़न्स हो सकते हैं। एक हो सकता है iOS में बग की वजह से, या फिर सेकंड हो सकता है हार्डवेयर की वजह से। ठीक है, आप जाएंगे फर्स्ट ऑफ ऑल हम पहले बात करते हैं iOS बग के बारे में। अगर बग होगा iOS में तो सिंपल आप जनरल पे क्लिक करेंगे, सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करेंगे और आपको अपने आईफोन 11 को अपडेट करना है लेटेस्ट वर्जन में। ठीक है, तो काफ़ी चांस है कि जब आप अपडेट करेंगे तो आपकी यह प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, या फिर अगर ऐसा करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो हाईली चांस है कि ये प्रॉब्लम होगी हार्डवेयर की। अब हार्डवेयर की प्रॉब्लम में हो सकता है आपके स्पीकर ही ख़राब हो चुके होंगे, तो उस सिचुएशन में आपको अपने आईफोन 11 को एप्पल स्टोर, एप्पल सर्विस सेंटर भिजाना पड़ सकता है। ओके, सो जो भी हो कमेंट में आप लोग ज़रूर से बताइएगा कि हार्डवेयर की प्रॉब्लम थी आपके आईफोन 11 में या फिर सॉफ्टवेयर की। ओके, सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।